Good morning student, all student fit and fine at your home. Today we have discussed the topic type of connector. कितने टाइप के कनेक्टर जो हैं वो कंप्यूटर हार्डवेयर एंड नेटवर्किंग में यूज़ किए जाते हैं. सो फर्स्ट वन इज़ द BNC कनेक्टर. BNC कनेक्टर CCTV कैमरा की जो वायर होती हैं उसके अंदर यूज़ किया जाता है. इसकी 3 टर्मिनल्स होंगे, एक ऑडियो, एक वीडियो एंड एक है पावर का. ये हमारा DVR एंड वाली साइड जो है यूज़ किया जाता है और स्टार्टिंग और एंडिंग दोनों साइड जो है BNC कनेक्टर CCTV कैमरा केबल में यूज़ होता है. सेकंड है DC कनेक्टर. DC कनेक्टर के 2 टर्मिनल होंगे, एक पॉजिटिव एक नेगेटिव. ये CCTV कैमरा में जो कैमरा एंडिंग पॉइंट पे लगाए हुए हैं हमने कैमरे, उसको 12 वोल्ट की सप्लाई प्रदान करता है. थर्ड वन इज़ द RJ11 कनेक्टर यूज्ड इन टेलीफोन लाइन लाइक BSNL. BSNL के सबसे पहले जो टेलीफोन लाइन्स आती थी उसमें रिसीवर एंड पे RJ11 कनेक्टर जो है वो वायर के अंदर लगा होता है और रिसीवर साइड यूज़ किया जाता है. तो RJ11 कनेक्टर जो है टेलीफोन लाइन्स में ज़्यादातर यूज़ किया जाता है. 4 है RJ45 कनेक्टर. ये कनेक्टर Cat 5 Cat 6 केबल जो बहुत ही ज़्यादा नेटवर्किंग के अंदर यूज़ की जाती है उसके अंदर यूज़ होता है. और RJ45 कनेक्टर जो है जो Cat 6 Cat 5 केबल्स हैं इसके जो टर्मिनल्स होते हैं, जैसे Cat 5 है इसके 10 टर्मिनल होंगे, उसमें से हम 2 छोड़ देते हैं. Cat 6 के 8 टर्मिनल होते हैं. तो ये कनेक्टर जो है केबल्स के अंदर इंसर्ट करके क्रिम्पिंग टूल से हम उसको क्रिम्प करके नेटवर्किंग केबल बनाते हैं. 2 केबलें हमारी यूज़ होंगी, एक स्ट्रेट केबल एंड क्रॉस केबल. तो RJ45 कनेक्टर जो है वो स्ट्रेट केबल और क्रॉस केबल दोनों में प्रयोग किया जाता है. फिफ्थ है RJ45 इनलेट बॉक्स जहाँ कीस्टोन इनपुट आउटपुट जैक. जो कैट केबल होती है वो हम इंसर्ट करते हैं RJ45 इनलेट बॉक्स आता है जहाँ कीस्टोन जैक भी बोलते हैं, वहाँ पे हम इंसर्ट करके उस कनेक्टर के अंदर उसके बाद हम पंचिंग टूल से केबल को पंच कर देते हैं और पंचिंग जो है वो प्रॉपर तरीके से करनी चाहिए. RJ45 इनलेट आउटपुट बॉक्स जो है ये भी एक कनेक्टर की तरह ही काम करता है. फर्दर कई तरह के जो हैं कनेक्टर आते हैं, जैसे जैक आते हैं, कीस्टोन इनपुट जैक है, कीस्टोन आउटपुट जैक है, इनलेट प्लेट है, आउटलेट प्लेट है. तो वो उसके अंदर भी कनेक्टर लगे होते हैं, जो प्लास्टिक के जो कवर होता है उसमें भी केबल इंसर्ट होती है. उसके बाद स्ट्रेट केबल की कलर कोडिंग हम देखेंगे. यहाँ पे स्ट्रेट केबल के 8 टर्मिनल होते हैं. फर्स्ट वन इज़ द ऑरेंज वाइट ऑरेंज, ग्रीन वाइट ब्लू, ब्लू वाइट ग्रीन, ब्राउन वाइट ब्राउन. तो ये कलर कोडिंग जो है स्ट्रेट केबल के अंदर यूज़ की जाती है. जितने भी ये कनेक्टर हैं ये हमारे कंप्यूटर हार्डवेयर एंड नेटवर्किंग मेंटेनेंस के अंदर यूज़ किए जाते हैं. धन्यवाद.